इस वीडियो में जिसके भी कमेंट पर एक भी लाइक नहीं होगा तो उसको मिलेगा आईफोन 14 बिल्कुल फ्री। चाहे वो एक हो चाहे वो 50 बंदे हो, जिसके कमेंट पर लाइक नहीं होगा उसको आईफोन 14 एब्सोल्युटली फ्री। और अगर सबके कमेंट पर लाइक आ गए तो जिसके कमेंट पर सबसे ज़्यादा लाइक होंगे वो अपना आईफोन 15 प्रो मैक्स जेजो कम्युनिकेशन आकर ले जाना। और हाँ, ध्यान रखना, जो ये गिफ्ट्स होते हैं ये सिर्फ और सिर्फ हमारे फॉलोअर्स के लिए होते हैं। अगर आपने हमारा पेज फॉलो नहीं किया होगा तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। और वीडियो शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, क्या पता आपका दोस्त ही जीत जाए आईफोन 14।